गैस क्या आप लोग जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले हवाई जहाज किसने बनाया था और यह कब बनाया गया था? आइए जानते हैं। गैस दुनिया का सबसे पहला हवाई जहाज भारत में शिवशंकर बापूजी तलपड़े ने बनाया था। उन्होंने सन 1895 में पहली बार हवाई जहाज को निजात किया था, जिसे अंग्रेजों ने धोखे से अपने नाम करवा लिया था। दरअसल उस समय हमारे देश यानी कि भारत में ब्रिटिश शासन चल रहा था, यानी कि अंग्रेजों की हुकूमत थी, तो इसलिए शिवशंकर बापूजी तलपड़े को इतनी ज्यादा प्रसिद्धि नहीं मिली। फिर उसके बाद 17 दिसंबर 1903 को यानी कि 8 साल बाद अमेरिका में विलंबर राइडर और ऑरबिल राइडर यानी कि इन दो राइडर भाइयों ने हवाई जहाज का निजात किया था, और वह हवाई जहाज 120 फीट तक की ऊंचाई तक उड़ा था, जो कि 12 सेकंड तक उड़ा था। तो गैस अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि भारत में सबसे पहले हवाई जहाज का निजात किया गया था, उसके बाद अमेरिका में।